भाई क्या सही में छींक रोकने से इंसान की मौत हो सकती है? तो देखो पहले ये समझना पड़ेगा कि छींक आती क्यों है। जब भी हमारी नाक में डस्ट पार्टिकल्स और जर्म्स घुस जाते हैं तो ब्रेन के पास सिग्नल जाता है कि इन्हें बाहर निकालना है, तो ब्रेन छींक की मदद से जर्म्स को बाहर निकालता है। अब देखो जब भी हमें छींक आती है तो वो लगभग 160 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से आती है, मतलब इतना ज्यादा फोर्स और प्रेशर लगता है। अब अगर तुमने छींक रोकी तो ये प्रेशर तुम्हारी बॉडी के अंदर ही रह जाएगा, जिससे तुम्हारे गले में छेद हो सकता है, कान के पर्दे फट सकते हैं, तुम्हारी आंखों की नसें एकदम लाल होके फूल सकती हैं, ब्रेन में इन्फेक्शन हो सकता है, पर मरोगे नहीं शायद।